सब सो गए हैं, ये देखो। तो भाई जी आ गए हैं, इधर थके आ रहे हैं क्योंकि इनसे नहीं हो पाता है, इतनी सारी जगह पड़ी है सो जाता। तो भाई जी निकल चुके हैं यार, इतनी ऊंचाई पे है ना, देवदार के पेड़। वाह क्या लड़का। और भाई सब लोग यार थके पड़े हैं पूरे, खाएंगे पियेंगे मजे करेंगे। कल्चर है थोड़ा तिब्बतन स्टाइल के अंदर है। तो कैसा लगा चढ़ना ये? बहुत बकवास था। तो आधा रास्ता तो वापसी आया, इतना लंबी गई है बच्चे के। पर हाँ तो थोड़ा ध्यान से अभी आना अपनी रिस्क पे।